हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल माय वे माय कुकिंग। दोस्तों, आज मैं बनाने जा रही हूँ चावल की खीर। आप सभी ने अपने घरों में अपने तरीके से चावल की खीर तो बनाई ही होगी, लेकिन एक बार आप ये मेरी रेसिपी ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको कैसी लगी। तो चलिए बनाते हैं।